दोस्तों यहाँ पर यह लड़का होता है जिसके पास यूट्यूब का कोई भी प्ले बटन नहीं होता है। तभी वहाँ पर एक लड़का आ जाता है और उसे अपना प्ले बटन दिखाकर दोस्तों चिढ़ाता है, तो वह लड़का उदास हो जाता है। और तभी वहाँ पर उसका बड़ा भाई आ जाता है और अपने छोटे भाई को उदास देखकर वह सोचता है क्यों ना उसके लिए कुछ बनाया जाए। तो वह एक लकड़ी को लेकर आता है और लकड़ी को काटकर उस पर डिजाइन करने लगता है। और इसी लकड़ी से एक दोस्तों बहुत ही सुंदर सी चीज अपने भाई को बनाकर देने वाला है। लेकिन वह क्या चीज होने वाली वह देखने से पहले अगर आप लोग भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में आई लव यू माँ जरूर लिखिए। और अंत में यह लड़का लकड़ी का प्ले बटन बना देता है और जब वह अपने छोटे भाई के पास लेकर जाता है तो उसका छोटा भाई बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है। और वह जब उस लड़के के पास लेकर जाता है तो वह लड़का इसे देखकर चौंक जाता है।